हाय दोस्तों, राम राम। जैसा कि आप जानते हैं ठंड काफ़ी है और जरा सी लापरवाही होते ही सर्दी जुकाम खांसी हो जाती है। और इसके लिए हम एक काढ़ा बना रहे हैं। ये है हमदर्द का जोशांदा। एक पैकेट डालेंगे। ये पैकेट जोशांदा का इसमें डाल दिया है। इसमें दो गिलास पानी डालेंगे। थोड़ा और बढ़ा देते हैं। 2.5 गिलास के लगभग पानी डाला है। गैस जला दी और गैस पे उबालने के लिए रखेंगे। 2 मिनट में हमारा काढ़ा बन के तैयार हो जाएगा। ये मार्केट में 33 ग्राम का पैकेट है। ये 35 रुपए में मिल जाता है। वीडियो को पूरा देखें। वीडियो अच्छा लगे लाइक करें, कमेंट करें, शेयर करें और चैनल को सब्सक्राइब कर लें। गले में खरांशें हैं, कफ जमा हुआ है, खांसी है, इन सब में आराम देगा। सर्दी में दवाई अंग्रेजी दवाई नहीं लेनी चाहिए। अंग्रेजी दवाई खाने से सर्दी ठस हो जाती है और कफ बन जाता है, जो हमारे फेफड़ों पे जमा हो जाता है, वो बहुत नुकसानदायक होता है। बस 1 मिनट और लगने वाला है बस। वीडियो में बने रहें, वीडियो देखें पूरा। और अगर आपके परिवार में, रिश्तेदार में
किसी को सर्दी खांसी जुकाम है तो उसके लिए ये वीडियो शेयर करें और उनसे कहें कि ये यूज करें फार्मूला। 101% फ़ायदा मिलेगा। अब उबाल आने वाला है। इसको चम्मच से हिला देंगे। कम करेंगे गैस। इसे उबलने देंगे। इस पानी को अब जलाना है हमें, कम हो जाएगा फिर। ये काढ़ा हमारा सर्दी के लिए बहुत ही उपयोगी है, असरदार। सर्दी में अगर आप इसको 3-4 बार पिएं, सुबह शाम, 2-3 दिन, और सर्दी बिल्कुल ठीक हो जाएगी आपकी। इसका रंग बदल चुका है, आप देखिए पीला जैसा हो रहा है। जितनी भी जड़ी बूटी हैं उनका सबका असर इस पानी में आ जाएगा।
अब गैस बंद कर देते हैं। काढ़ा बन के तैयार हो चुका है। अब इसे हम छान लेंगे। छानने के बाद इसे हम ढक कर रख देंगे। इसको शाम को यूज करना है। ये 2 जगह कर लिया है। एक मैं पीऊँगा और एक हमारे पापा जी हैं, उनको भी सर्दी खांसी है। उन काफ़ी दिनों से 15-20 दिन हो गए उनकी सर्दी खांसी नहीं जा रही है। एक उनको पिलाएंगे और इसको शाम को यूज करेंगे। वीडियो अच्छी लगे लाइक करें, कमेंट करें और शेयर करें। चैनल को सब्सक्राइब कर लें। सभी दोस्तों के लिए धन्यवाद।